और स्टार्ट करते हैं अपनी रेसिपी जो कि हम बना रहे हैं कहवा। सर्दी आए किसी को खांसी ना हो, ये कैसे मुमकिन है? इसका भी इलाज हमने दरियाफ्त कर लिया है, जो कि है ओनली 2 चीज़ों में ना। इसके लिए हम लौंग और दालचीनी का कहवा बनाएंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी रेसिपी। इसके लिए मैंने ले लिया 2 कप पानी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 2 कप पानी में हम डालेंगे 1 लौंग और 1 दालचीनी का पीस। जस्ट 1 लौंग और 1 दालचीनी का पीस, और इसे ढक के पकने के लिए रख देंगे। जैसे ही ये उबाला आना स्टार्ट होगा फिर मैं आपको बताती हूँ आगे क्या करना है। जी व्यूअर्स, पानी बॉयल होना स्टार्ट हो गया है, ये देखें। अब हमने इसे जस्ट 5 मिनट देना है पकने के लिए। फ्लेम कर देंगे थोड़ा सा स्लो, ताकि आहिस्ता आहिस्ता पके, और बस फिर हमारा ये कहवा तैयार है। मैं आपको बताती हूँ इसमें क्या ऐड करके फिर पीना है आपने ना। झटपट हमारा कहवा हो गया है तैयार। अब मैं इसे निकाल लूँगी अपने कप में। जी ज़बरदस्त सा कहवा जो कि हमने बनाया है लौंग और दालचीनी के साथ। सर्दियों का बेहतरीन कहवा। अच्छा जी, अब हम किसी को आराम आता है नमक वाले से। अगर आपको ब्लड प्रेशर नहीं है तो आप नमक वाले इस्तेमाल कर सकते हैं। इतना सा आप नमक डालें और आप ये पी लीजिए, इंशाल्लाह आपको शिफा मिल जाएगी। अगर आपको बिलफर्ज नमक वाले से आराम नहीं आ रहा, फिर आप क्या करेंगे, शहद ऐड करेंगे 1 टीस्पून, ओनली 1 टीस्पून इतना शहद आप बीच में डालेंगे और आप इसे पी लेंगे इंशाल्लाह ताला। अगर आपको शहद वाले से नहीं आराम आएगा तो इससे आ जाएगा, अगर आपको नमक वाले से नहीं आराम आएगा तो शहद वाले से आ जाएगा। दोनों में से किसी एक से आपको आराम इंशाल्लाह आ जाएगा। खांसी में बहुत फ़र्क होगा, थोड़ी थोड़ी खांसी हो आप ये वाला कहवा पी लीजिए और खांसी हो जाएगी फिशूं। अपनी दुआ में याद रखिएगा। ओके, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।